नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर शीतल छपारिया, आपकी होस्ट, और मैं हूँ एक एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और एक इंटीग्रेटेड काउंसलर। और आज बात करेंगे हम लव ज़ोडिएक्स और सोलमेट्स के बारे में। द कॉस्मिक जो डांस ऑफ लव अट्रैक्टिंग योर सोलमेट्स, ये सारा है ज़ोडिएक साइन के ऊपर। जैसे प्यार एक यूनिवर्सल फोर्स है और हम हमेशा एक सोच में रहते हैं कि प्यार जो है उसे समझना चाहिए, हमें सबको प्यार ही एक चीज़ है जो बांधता है। पर जब लोग अपने सोलमेट को ढूंढते हैं तब वो कुछ ना कुछ या तो ज्योतिषी के पास जाते हैं या तो कॉस्मिक एनर्जीज को सराहते हैं और समझते हैं और जानते हैं कि रोमांटिक भविष्य को शेप कैसे किया जाए। इस एपिसोड में हम एक्सप्लोर करेंगे लव ज़ोडिएक्स के बीच का एक कनेक्शन और देखेंगे कि हर एक साइन अपने सोलमेट को कैसे अट्रैक्ट कर सकता है। और इससे हमें ये भी पता चलेगा कि हमें कौन सा कलर और क्या गिफ्ट्स अपने परफेक्ट पार्टनर को एक परफेक्ट डेट के लिए और प्यार के लिए देना चाहिए। एरीज बहुत पैशनेट और एडवेंचरस हो आप जानते हैं कि मार्स को जो रूल करता है वो है एरीज। आपका जो कॉन्फिडेंस है और रिलेशनशिप में लीड करता है, और आप जो है एरीज सोलमेट इतनी अच्छी तरह से आपके पार्टनर को आप अट्रैक्ट कर सकते हो। पर आपको कुछ एक्टिविटीज़ को इन्वॉल्व करना चाहिए, जैसे कि आपकी स्पिरिट्स बहुत जगह जगह पे है, पर आपको अपने प्लान्स और डेट्स या शादी स्पॉन्टेनियस जो आप करना चाहते हो उसके बदले आपको थोड़ा सा ठहराव लाना चाहिए और अपनी जो पर्सनल लाइफ पे आप एडवेंचर लेके आ सकते हो। एरीज को बहुत सारे जेस्चर्स जो स्पॉन्टेनियस है वो अच्छे लगते हैं। वो अपने पार्टनर्स के साथ, जैसे कि आप बोल सकते हो स्काई डाइविंग है, जंपिंग है, जो भी स्पोर्ट्स में बहुत सारा थ्रिल है वो करना चाहते हैं। और वीकेंड गेटअवेज आपके लिए एक सपने की तरह है। यू जस्ट वेट फॉर योर वीकेंड्स टू कम। तो आप एरीज जो पार्टनर हैं, आपको आपके इंटेंस पार्टनर और रोमांस के लिए आपके पार्टनर को थोड़ा सा वक्त देना चाहिए और उन्हें समझने के लिए आपकी जो थ्रिल्स है, आपकी जो रिक्वायरमेंट्स है, आपका जो कॉन्फिडेंट है, उसे इंडिपेंडेंट और न्यू एडवेंचर्स में आप जैसे बदलना चाहते हो, वैसे ही आपको अपने पार्टनर को थोड़ा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड वैल्यूज़ और कभी कभी जो आप गेम्स खेलते हो वो न करके आपके पार्टनर को एक अच्छी तरह से एक्सेप्ट करके उसको समझने की बहुत ज़रूरत है। सोलमेट्स जो आप अट्रैक्ट करते हैं वो है बिकॉज ऑफ योर फायर पर्सनैलिटी। तो आपको अपने रिलेशनशिप में रॉयल रहना है। तो मेरे एरीज दोस्तों, आपका जो रिलेशनशिप है और जो बॉन्ड है, जो फियर्सी है और बहुत चैलेंजिंग है, इसके लिए आपको अपने पार्टनर को थोड़ा सा वक्त देके उसको समझने की ज़रूरत है। अपने एरीज सोलमेट को अट्रैक्ट करने के लिए फायर साइंस जैसे कि लियो और सैजिटेरियस आपको पैशन और एनर्जी लेके आएगा। और अगर आपको एयर साइंस चाहिए तो उसके लिए है वर्गो, जो आपकी लाइफ में बैलेंस लेके आ सकता है। टॉरस जमीन के जुड़े हुए वो सेंशियल होते हैं जो उन्हें जिंदगी सुंदर चाहिए, पसंद है, वीनस को रूल करने वाले हैं। तो टॉरस बहुत सारी स्टेबिलिटी की तलाश करते हैं। वो एक रिलेशनशिप में फिजिकल और इमोशन एस्पेक्ट्स को इम्पोर्टेंस देते हैं। तो टॉरस के दिल को जीतने के लिए आपको उसके सेंस ऑफ रोमांटिक जेस्चर्स को फिल करना चाहिए, प्लान करना चाहिए, डेट नाइट्स क्रिएटिव होने की ज़रूरत है, कोजी वाइब्स करने की ज़रूरत है। गिफ्ट्स उन्हें बहुत सारी जो लग्जरियस कंफर्ट है वो उन्हें ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं, जैसे परफ्यूम्स हैं या एक्सपेंसिव वॉचेस हैं या कपड़े हैं। अगर आप इन्हें देना चाहते हैं तो आपको कुछ ना कुछ प्रैक्टिकल कुछ देना चाहिए जो वो बहुत लंबे समय तक उन्हें यूज़ कर सके। और लकी कलर फॉर दिस अर्दी टोन जो है वो है ब्राउन्स एंड ग्रीन्स।
उनके नेचर को कनेक्ट दिल से करने के लिए टॉरस को ग्राउंडेड और प्रैक्टिकल जो लोग हैं वो ज़्यादा पसंद है। तो फिजिकल दुनिया के लिए अगर आप आपके पार्टनर को अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो फिजिकल फिट रहना आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी हो जाएगी, क्योंकि टॉरस लव्स पीपल हु आर फिजिकली फिट। और क्योंकि वो अर्थ साइंस है, उन्हें स्पेशली सिक्योरिटी तभी महसूस होती है जब आप उनके साथ बहुत ज़्यादा वक्त बिताते हैं। और पेशेंस इज़ द क्लू, क्योंकि टॉरस बहुत कभी कभी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है, तो उसे एक ऐसा पार्टनर अच्छा लगता है जो उन्हें कंफर्ट दे, उन्हें प्यार दे और उनको पेशेंस से कोई भी चीज़ समझा सकता है। अगर आप टॉरस हो और आपको चाहिए कि कौन सी साइंस आपको बहुत जल्दी अट्रैक्ट कर सकती है, वर्गो और कैप्रिकॉर्न स्टेबिलिटी और कंफर्ट प्रोवाइड करेगी, और जेमिनाई और एक्वेरियस इंटरेस्टिंग बना सकती है आपकी जर्नी को। जेमिनाई को उनकी स्मार्टनेस, चार्म और इंटेलेक्चुअल स्टिमुलेशन के लिए जाना जाता है। मर्क्यूरी का प्रभाव इतना ज़्यादा है कि उनकी कम्युनिटी जो स्किल्स है वो प्लैनेट जेमिनाई को डायरेक्ट देखता है। तो रिलेशनशिप में मेंटल कनेक्शन चाहते हैं तो जेमिनाई को अट्रैक्ट करने के लिए उन्हें कॉन्वर्जेशंस में इन्वॉल्व करना चाहिए। आपके जो विचार है, आपकी जो आइडियाज़ है, सब कुछ लाइट हार्टेड होना चाहिए। और आपको डेट्स जो है फन काइंड ऑफ डेट्स यू मस्ट प्लान, जैसे कि जहाँ पे बहुत सारा फन और फ्लोरिक हो। कॉमेडी नाइट्स है या तो एक रोमांटिक फ्रेंड्स के साथ गेट अवे जहाँ पे आप कोई गेम नाइट कर रहे हो। लकी कलर्स इनके लिए येलो है, क्योंकि वो उनके वाइब्रेंट एनर्जी और पर्सनालिटी को रिप्रेजेंट करता है। रिलेशनशिप्स में जेमिनाई इंटेलेक्चुअल पार्टनर को वैल्यू करते हैं और उनके साथ इंटरेस्टिंग और फनी कॉन्वर्सेशंस कर सके, उन्हें वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। और एक और भी चीज़ है जो उन्हें बहुत पसंद है, म्यूज़िक, डांस। तो आप कोई वीकेंड पे कोई डांस क्लासेस या म्यूज़िक क्लासेस उनके साथ कर सकते हैं एज अ पार्टनर रिलेशनशिप और बॉन्ड को थोड़ा सा मजबूत करने के लिए। इंटेलेक्चुअली तो वो बहुत स्टिमुलेटिंग हैं ही, पर उन्हें डे टू डे न्यूज़ अपडेट करके आप यू कैन गेट अवे विथ एनीथिंग एंड विन देयर हार्ट्स। अगर आपको जेमिनाई सोलमेट को अट्रैक्ट करना है तो उनके लिए सबसे स्ट्रॉन्ग मैचेस लिब्रा, एक्वेरियस और सैजिटेरियस है। कैंसर साइन वाले बहुत नर्चरिंग होते हैं, रिलेशनशिप में इमोशनल कनेक्शंस को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं। मून के रूल होने वाले ये कैंसर सिक्योरिटी और इमोशनल इंटीमेसी को तलाश करते हैं। कैंसर्स को अट्रैक्ट करने के लिए एक वार्मथ और सेफ्टी का माहौल बनाना चाहिए। घर में होममेड मील्स बनाइए। आइडियली आपको होममेड कैंडल नाइट डिनर्स या तो लाइट म्यूजिक के साथ मूड बना के आपके घर में आपके पार्टनर के साथ आपको ज़्यादा क्वालिटी टाइम देना चाहिए। और फीलिंग्स और एक्सपीरियंस में जेन्युइन इंटरेस्ट आपको दिखाना चाहिए। आप उनको एक कोई भी अच्छा सा लव लेटर हाथ से लिख के अगर आप देते हैं तो कैंसर्स के डायरेक्ट दिल पे आप वार करेंगे। इन पर्सनालिटी के लिए है फोटो एल्बम्स, पैटर्न्स, या तो आपकी जो सारी मुलाकातों के बारे में कुछ आप थोड़ा सा पीसेस में आप लिखिए। आप कोई पर्सनलाइज नेकलेस बनाइए, या तो आप उनको ऐसी गिफ्ट दीजिए जो उन्हें हमेशा अपने पास रखनी अच्छी लगती है, जैसे कि लैपटॉप बैग्स है, बॉटल्स है, समथिंग जो वो हमेशा यूज़ कर सकते हैं। रिलेशनशिप में कैंसर्स को सिंसियरिटी, इमोशनल और इंटीमेसी बहुत ही चाहिए, इसीलिए उनके लिए ये पार्टनर्स के पास से कमिटमेंट वाले जेस्चर्स जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं। तो इसीलिए कैंसर्स को अट्रैक्ट करने के लिए आपके जो साइंस हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो और पाइसिस जैसे जो फेलो वाटर साइंस हैं, आपके इमोशंस को समझ सकते हैं। लिब्रा और जेमिनाई जैसे साइंस लाइटनेस होते हैं, तो कम्युनिकेशन बहुत अच्छी तरह से आपके साथ कर सकते हैं। तो आपने जान लिया कि कौन से स्टार्स आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। यहाँ पे मेरे जो लियो दोस्त हैं वो सन से प्रभावित हैं। लियो इज वार्म
और देखने को जाए तो रिलेशनशिप में वो एडमिरेशन चाहते हैं। लियो को अट्रैक्ट करने के लिए आपको कॉम्प्लीमेंट्स भरपूर देने चाहिए, उन्हें अटेंशन देना चाहिए, उनकी बातें आपको प्यार से सुननी चाहिए और जो भी वो बोले उसे दिल से महसूस करना चाहिए। तभी वो सोचते हैं कि मेरे पार्टनर मुझे बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। तो उसके लिए ट्रिक ये है कि जब भी वो बात करें तो आप ध्यान से उनकी बातें सुनें। उनके लिए लैविश रेस्टोरेंट्स, फाइन कुजीन और बहुत एक्सपेंसिव वेकेशन, ये सारी चीज़ें उनको बहुत पसंद है। बीचेस और वाटर से ये बहुत लगाव रखते हैं। तो आप कहीं पे बीच पे जा सकते हैं, ऑन अ वॉक एट द बीच, या तो आप कैंडल लाइट डिनर एक बीच पे सेटअप कर सकते हैं। उनकी फेवरेट मूवी या सिंगर के लाइव परफॉर्मेंस के लिए आप उन्हें लेके जा सकते हैं, बिकॉज वो उनको बहुत सारा खुशी देती है। और कलर्स जो हैं इनके लिए गोल्ड है क्योंकि वो डायनामिक है, तो वाइब्रेंट पर्सनालिटी को मैच करते हैं। और अपने लियो सोलमेट्स को अट्रैक्ट करने के लिए लियो फायर साइंस जैसे एरीज और सैजिटेरियस आपको इंथुजियाज्म और साथ मैच करने वाले हैं। और एयर साइंस में जेमिनाई और एक्वेरियस आपको माइंड को स्टिमुलेट कर सकते हैं। सो माय डियर लियोस, यू कैन सिलेक्ट ईदर ऑफ देम। वर्गोस प्रैक्टिकल, डिटेल ओरिएंटेड और सिंसियर होते हैं और मर्क्यूरी उन्हें रूल करता है। तो अगर आपको तलाश है एक रिलेशनशिप में जहाँ पे आपको इम्पोर्टेंस तो देते हैं पर वो अपने आप को भी बहुत समझदारी से और संभल के वो बात करते हैं, उनके फेवरेट रेस्टोरेंट्स में वेल थॉटेड और वेल ऑर्गेनाइज्ड डेट्स प्लान करनी चाहिए। लेकिन ध्यान रखें कि ओवरली एक्स्ट्रावेगेंट वो नहीं है, क्योंकि उन्हें पैसा फसूल करने की आदत नहीं है। तो उनके लिए जो भी आप रेस्टोरेंट चूज करो, इट शुड बी मीडियोकर, नॉट वेरी एक्सपेंसिव। अनवांटेड और अननेसेसरी एक्सपेंसेस उन्हें अच्छा नहीं लगता है। आइडियल वैलेंटाइन गिफ्ट कुछ सोच समझ के दीजिए जो ज़्यादा प्रैक्टिकल हो, जैसे कि वॉलेट है, लैपटॉप बैग है, स्मार्ट वॉचेस है, वीकेंड गेटअवेज है। बहुत केयरफुली प्लान करना चाहिए क्योंकि उन्हें फालतू के खर्च अच्छे नहीं लगते हैं और वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है। लकी कलर्स उनके लिए जो है अर्थ टोन्स में है, ऑलिव ग्रीन्स या ग्राउंडेड नेचर कलर्स, कि वो कलर्स जो उनको बहुत ज़्यादा रिलेटेबल है। अगर आप एक पार्टनर की तलाश में हैं जो आपको ध्यान दे और परफेक्शनिस्ट पार्टनर अगर आपको चाहिए, तो वर्गो से बेटर कोई भी नहीं है। वर्गो को अट्रैक्ट करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपनी प्रैक्टिकल साइड को ज़्यादा अटेंशन दें और सिंसियर आपके पार्टनर के साथ आप हमेशा रहें। वर्गो सोलमेट को अट्रैक्ट करने के लिए वर्गो अर्थ एलिमेंट साइंस जैसे कि टॉरस और कैप्रिकॉर्न आपको प्रैक्टिकल अप्रोच देते हैं, और वाटर साइंस में कैंसर और पीसीज आपको क्रिटिकल साइड जो है उसको सॉफ्टन करते हैं। सिर्फ शिमारू एस्ट्रो पर। अब वेब, मोबाइल और टीवी पर उपलब्ध।